आप गंभीर निद्रा में होते हैं तो क्या श्वास लेने की इच्छा करते हैं क्या? उसमें कोई इच्छा अनिच्छा कुछ नहीं है। पर वैसे श्वास भले ही थोड़ा कम हो, किसी किसी के खर्राटे तो इतने जोर के बजते हैं कि ट्रेन के चलते हुए डिब्बा में ज्यादा खर्राटे वाले को लोग उठा के बिठा देते हैं। कहते नहीं तो हम लोग उतर जाएं अगले स्टेशन पर। रेल की आवाज से ज्यादा आवाज उसकी नाक की होती है। अब वो बेचारा, उसका कोई दोष नहीं है, सोने में श्वास प्रश्वास इतने तेज हो जाते हैं।